हेलो स्टूडेंट्स, आई होप यू ऑल आर फाइन एट होम एंड डूइंग योर वर्क रेगुलरली विच एवर इज गिवन टू यू. एट द सेम टाइम यू मस्ट बी मिसिंग योर स्कूल एंड योर स्कूल फ्रेंड्स. सो रिलेटेड टू दैट वी हैव अ ब्यूटिफुल पोएम एंड इट्स नेम इज विद द फ्रेंड. द एक्टिविटीज यू आर डूइंग विद योर फ्रेंड्स सच एज योर ईटिंग एंड शेयरिंग योर फूड, स्टडिंग विद योर फ्रेंड्स, प्लेइंग विद योर फ्रेंड्स एट द स्कूल. So with that we have a beautiful poem. Let's read that. I can talk with the friend and walk with the friend and share my umbrella in the rain. The poet says कि मैं अपने friend के साथ बहुत सी बातें करता हूँ, जैसे आप लोग class में बहुत सी बातें करते हैं, और उन्हीं के साथ जाता हूँ और उसी के साथ कहीं भी आना होता है तो वह उसी के साथ आता हूँ. जैसे आप लोग अपने friends के साथ ही prefer करते हो school में आना और school से घर जाना, तो वैसे ही ये पोएट भी अपने फ्रेंड के साथ ही रहता है. और वो कहता है कि जब बारिश आती है तो मैं अपने फ्रेंड के साथ अपना अम्ब्रेला भी खुशी खुशी शेयर करता हूँ. आई कैन प्ले विद द फ्रेंड एंड स्टे विद द फ्रेंड एंड लर्न विद द फ्रेंड एंड एक्सप्लेन. जैसे आप लोग अपने फ्रेंड्स के साथ खेलते हो, पढ़ते हो और उन्हीं के साथ रहते हो, वैसे ही पोएट कहता है कि मैं भी अपने फ्रेंड के साथ खेलता हूँ, उसी के साथ रहता हूँ, और जब मुझे स्टडी करनी होती है तो वो उसी के साथ स्टडी भी करता है. आई कैन राइड विद द फ्रेंड एंड टेक प्राइड विद द फ्रेंड. अ फ्रेंड कैन मीन सो मच टू मी. पोएट कहता है कि मैं अपना जो बाईसाइकिल है उसी के साथ राइड करता हूँ, जो मेरा फ्रेंड है मुझे उस पर बहुत गर्व है, और जो फ्रेंड है वही मुझे सबसे प्यारा है और मेरे लिए वही सब कुछ है, और मैं भी अपने फ्रेंड के लिए सब कुछ हूँ. सो जैसे आप लोग अपने फ्रेंड्स के साथ रहते हो वैसे ही ये पोएम है, और पोएट कहता है कि मैं भी अपने फ्रेंड के साथ आता हूँ, उसी के साथ खेलता हूँ, उसी के साथ स्कूल जाता हूँ, उसके साथ अपनी चीज़ें शेयर करता हूँ, जैसे आप लोग अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करते हो. तो मुझे उम्मीद है दैट यू विल लव दिस पोएम. यू हैव टू रीड एंड लर्न द पोएम. टुमारो वी विल डू क्वेश्चन आंसर्स वर्ड मीनिंग्स विद द एक्सरसाइज. थैंक यू स्टूडेंट्स.